All right, now moving with the fourth question. Fourth question says if areas of two similar triangles are equal, prove that they are congruent. That says if area, अगर similar triangle के area equal होंगे तो वो congruent भी होगा. एक obvious चीज है, अगर triangle की area अगर similar है और equal भी है. So it says question number four, if there are two similar triangles, it is given two similar triangles A, B, C, P, Q, R. अगर दो similar triangles ABC, triangle ABC is similar to triangle PQR. If triangles are similar and are equal and areas are equal, it is given in question. Sorry, not congruent, areas are equal. Area ABC equal to area PQR. Then we have to prove they should be congruent also. Congruent means ABC congruent to triangle PQR. अगर similar है, area equal है, तो triangle भी congruent होगा. Okay, how we can prove? Now we know that if triangles are similar, right now we have learned, if triangles are similar, then they are proportional with their side square. AB upon PQ square is equal to BC upon QR corresponding sides BC upon QR और last वाला AC upon PR is equal to AC upon PR. ये मालूम है हमें, right? अगर triangle similar तो पहला चीज तो ये मालूम है. Okay, and if areas are equal, now tell me if area are same size, can I say the division of both will be 1? If area are same size, can we say area of ABC upon area of PQR will be 1? Correct? If they are same, if they are equal, the division will be 1. 1 equal to AB upon PQ is equal to BC upon QR is equal to AC upon PR. Okay, answer kya hai? Ye dono same size honge, to answer kya aayega? 1. Because areas are equal, it is given. So AB upon PQ 1 hoga, BC upon QR 1 hoga aur AC upon PR 1 hoga. So can we say that AB upon PQ is equal to 1, BC upon QR also 1 and AC upon PR is also 1. इससे क्या आ जाएगा? AB किससे equal है? PQ से cross multiplying. BC किससे equal है? QR से. और AC किससे equal है? PR से. So can we say by side triangles are congruent? Triangle ABC and triangle PQR. We can say AB equal to PQ, one side, BC equal to QR, and last one AC is equal to PR. Therefore, by side, triangle ABC is congruent to triangle PQR. Right? Simple. Hence proof. The next, moving to the next question, question number 5. Question number 5 is very important. It is given DEF are respectively the midpoint of AB, BC and CA. It is given in triangle ABC. DEF are respectively midpoint of D is midpoint of AB, E is midpoint of BC, and F is midpoint of CA. It is given. And now we have to find their DEF respectively midpoints of AB, BC and AC. To prove, or we have to find area of DEF upon area of ABC. We have to find the value of DEF or ABC ka value kya hoga. It is given in question. DEF are respective midpoint of AB, BC, CA. So we have to find the ratio of DEF, area of DEF upon, ratio means upon DEF upon ABC. So DEF upon ABC की value क्या होगी? DEF upon ABC. Now if you know, this is a midpoint, this is also a midpoint, this is also a midpoint. We can use midpoint theorem concept and we can get the way, because we know, we can find the answer with the help of area square, that formula we can use. But we have to first find the value of this. If you are able to find the value of area of DEF and ABC, then we can find, okay, so using midpoint theorem, we will find the answer. First thing, this formula can only be used if the triangles are similar.
If ABC and DEF are similar, then we can solve. Okay. Now, first of all, let us first find the value of the triangle, or we can say first we will try to prove it similar. Triangle BED and triangle BCA. ये दोनों ट्राइंगल सिमिलर प्रूफ करते हैं. नाउ बिफोर मेकिंग दिस ट्राइंगल सिमिलर, कैन वी से ये मिड पॉइंट है, ये मिड पॉइंट है, तो डी पैरल टू ए सी होगा बाय मिड पॉइंट थ्योरम. व्हाट इज द मिड पॉइंट थ्योरम? अगर ये मिड पॉइंट है, ये मिड पॉइंट है, तो ये इससे पैरल होगा और ये इससे हाफ होगा. तो कैन आई से इन ट्राइंगल ए बी सी डी एंड ई आर मिड पॉइंट, therefore DE is parallel to AC and DE is half of AC. This is the formula which you have learned in the lower class in 9th standard. D midpoint, E midpoint, DE AC is parallel or DE is half over. So DE is parallel to AC and DE is half of AC. So what we got? DE upon AC is 1 upon 2. Okay. Now we will take this triangle, triangle BED and triangle BCA. कैन आई मेक दिस सिमिलर? बी ई डी ट्राइंगल और ये बड़ा ट्राइंगल में तीन चीज का इक्वल है. ये ट्राइंगल, ये लाइन पैरेलल है. सो दिस इज अ ट्रांसवर्सल, करस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल, एंगल वन इक्वल टू एंगल टू. ओके. एंड सिमिलरली इन दिस स्मॉल ट्राइंगल एंड द बिगर ट्राइंगल, एंगल बी इज कॉमन. सो एंगल बी इज कॉमन, ट्राइंगल बी ई डी इज सिमिलर टू ट्राइंगल बी सी ए बाय एंगल एंगल, राइट? तो ये छोटा ट्राइंगल बड़े ट्राइंगल सिमिलर हो गया. अगर ये दो ट्राइंगल सिमिलर है, सो कैन वी यूज दिस फॉर्मूला, एरिया ऑफ बीईडी अपॉन एरिया ऑफ बीसीए विल बी इक्वल टू, वी कैन यूज द फॉर्मूला ऑफ दिस डी अपॉन एसी, डी अपॉन एसी, डी अपॉन ए सी होल स्क्वायर. अगर ट्राइंगल सिमिलर तो ये स्क्वायर होगा, राइट? वट इज डी अपॉन ए सी, बट इट इज गिवन 1/2 का स्क्वायर क्या होगा? 1/4. सो वी गॉट वन आंसर विच इज एरिया ऑफ बी ई डी अपॉन एरिया ऑफ बी सी ए इज 1/4. सो बी ई डी अपॉन बी सी ए इज 1/4. वी गॉट दिस आंसर. नाउ लेट अस सिमिलरली आई कैन से सिमिलरली इसका आंसर और पूरे का 1/4 होगा. सेम लॉजिक लगा के एफ इज मिड पॉइंट, ई इज मिड पॉइंट, एफ ई पैरेलल टू ए बी. सेम लॉजिक वी कैन अप्लाई. कैन वी से एफ सी ई, ट्राइंगल एफ सी ई अपॉन, और वी कैन से सेम सीक्वेंस लेते तो इजी रहेगा. बी सी ए, एरिया ऑफ बी सी ए के सीक्वेंस में कौन सा है? बी सी ए अगर ऐसे है तो ई सी एफ लेना होगा. एरिया ऑफ ई सी एफ, इट शुड बी करस्पॉन्डिंग ई सी एफ बी सी ए. सो द बोथ आर करस्पॉन्डिंग. इसका आंसर 1/4 होगा, राइट? सिमिलरली ऊपर वाला ट्राइंगल का भी वही मिड पॉइंट थ्योरम. ये इससे मिड पॉइंट, दोनों मिड पॉइंट है तो ये इससे पैरेलल होगा. सेम चीज मिड पॉइंट थ्योरम यूज करके इसको भी प्रूव कर सकते हैं. तो ट्राइंगल, एरिया ऑफ ट्राइंगल, ओके. एंड इफ वी सॉल्व दिस, सो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो बीईडी की वैल्यू क्या आई है? हाफ 1/4 बी सी ए. बीईडी इज 1/4 एरिया ऑफ बी सी ए. क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो बीईडी की वैल्यू आ गई. वैसे ई सी एफ की वैल्यू भी क्या है? ई सी एफ की वैल्यू भी है 1/4 एरिया ऑफ बी सी ए. सबका आंसर यही आ रहा है, ई सी ए भी 1/4 बी सी ए है. ओके. सिमिलरली दिस ऑल्सो, ए डी एफ विल बी ऑल्सो 1/4 एरिया ऑफ बी सी ए. ओके. नाउ एरिया ऑफ डी एफ क्या होगा? डी एफ क्या होगा? एरिया ऑफ ए बी सी माइनस, ये तीनों से माइनस करो, डी एफ की वैल्यू क्या होगी? पूरे में से ये तीनों माइनस कर दो तो ये आंसर आ जाएगा, राइट? सो एरिया ऑफ डी एफ विल बी ए बी सी माइनस दैट थ्री ट्राइंगल्स, थ्री ट्राइंगल्स विच इज, और वी कैन राइट माइनस एरिया ऑफ बी ई डी
प्लस एरिया ऑफ ECF प्लस एरिया ऑफ ADF. तो ABC का आंसर एरिया ऑफ DEF इज इक्वल टू एरिया ऑफ ABC माइनस कितना आएगा, इसका वैल्यू क्या है, 1/4 BCA. ये भी 1/4 BCA, 1/4 BCA एरिया ऑफ BCA प्लस 1/4 एरिया ऑफ BCA. ओके, यहाँ पे आएगा एरिया ऑफ DEF इज इक्वल टू एरिया ऑफ ABC माइनस 3/4 तो 3/4 एरिया ऑफ BCA. इसको LCM लेंगे तो क्या आएगा, 4 एरिया ऑफ ABC माइनस 3 एरिया ऑफ BCA. BCA मतलब ABC होता है राइट, अपॉन 4 माइनस 3 1, सो 1/4 दिस ऑल्सो इज आंसर इज 1/4 BCA. एरिया ऑफ DEF इज इक्वल टू एरिया 1/4 ऑफ ABC और वी कैन से डायरेक्टली 1/4 ABC. आंसर में क्या पूछा है, DEF ओवर ABC, सो क्रॉस मल्टीप्लाई, DEF ऑफ ABC क्या होगा, 1/4. देयरफॉर एरिया ऑफ DEF अपॉन एरिया ऑफ ABC इज 1/4 ABC 1/4. क्रॉस मल्टीप्लाइंग ये नीचे मल्टीप्लाई होगा तो 1/4 आ गया आंसर. इसका आंसर है 1/4. ओके, नाउ मूविंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 6. क्वेश्चन नंबर 6 सेज प्रूव दैट द रेशियोज ऑफ टू एरिया ऑफ सिमिलर ट्रायंगल इज इक्वल टू द करस्पॉन्डिंग स्क्वायर ऑफ द करस्पॉन्डिंग मीडियन. अगर ट्रायंगल सिमिलर होंगे तो उसके मीडियन भी उसके स्क्वायर होंगे. एक्चुअल थ्योरम क्या है, एक्चुअल जो एरिया का थ्योरम, अगर ट्रायंगल सिमिलर है उसके साइड प्रोपोर्शनल स्क्वायर में होते हैं. अब वो प्रूफ करना है कि मीडियन भी स्क्वायर में होना चाहिए, तो ये थ्योरम का सेम चीज ही प्रूफ करना है. थ्योरम क्या था, फर्स्ट थिंग इज गिवन देयर आर सिमिलर ट्रायंगल, एरिया ऑफ ABC अपॉन सॉरी ट्रायंगल ABC इज सिमिलर ट्रायंगल PQR, दिस इज गिवन. नाउ इफ ट्रायंगल्स आर सिमिलर यू नो व्हाट टू राइट. नाउ दे आर आस्किंग इफ ट्रायंगल्स आर सिमिलर द रेशियोज ऑफ द एरिया इज स्क्वायर ऑफ द मीडियन. मीडियन मीन्स दिस मीडियन स्क्वायर, यह हमें प्रूफ करना है. ऑलरेडी वी नो दैट दैट इफ एरियाज इफ ट्राइंगल ABC इज सिमिलर टू ट्राइंगल PQR देन वी कैन से एरिया ऑफ ABC अपॉन एरिया ऑफ PQR इज साइड्स इज करस्पॉन्डिंग विद इज इक्वल टू द रेशियो ऑफ द स्क्वायर साइड राइट, AB अपॉन PQ. ये हमें ऑलरेडी मालूम है, अगर एरिया इक्वल होगा, एरिया सिमिलर है तो इसके साइड प्रोपोर्शनल होते हैं, स्क्वायर उसके स्क्वायर ऑफ द साइड आर प्रोपोर्शनल. नाउ वी हैव टू प्रूव मीडियन आल्सो आर प्रोपोर्शनल. ये हमें ऑलरेडी मालूम है, BC अपॉन QR स्क्वायर एंड सिमिलरली AC अपॉन PR स्क्वायर. ओके, बट वी हैव टू प्रूव इन प्लेस ऑफ साइड मीडियन इज ऑल्सो करेक्ट, मीडियन भी प्रोपोर्शनल होता है एरिया का रेशियो. ओके, सो हाउ वी कैन प्रूव, इफ वी कैन टेक द इफ यू कैन एबल टू प्रूव द दिस टू ट्राइंगल इक्वल. ओके, अभी हमें ऑलरेडी माना होगा ट्राइंगल सिमिलर होगा तो क्या होगा. वन मोर थिंग, ट्राइंगल आर सिमिलर कैन आई से AB अपॉन PQ इज इक्वल टू BC अपॉन QR इज इक्वल टू AC अपॉन PR. दिस इज ऑल्सो देयर, ये स्टार्टिंग में सीखा है, अगर ट्राइंगल सिमिलर है तो सारे साइड्स CPCD से होगा, बाय CPST से ही सब होगा राइट. इफ ट्राइंगल सिमिलर दिस ऑल्सो देयर, दिस ऑल्सो देयर, दिस इज ऑल्सो देयर, सो वी हैव टू प्रूव दिस टू ट्राइंगल सिमिलर, देन वी कैन गेट AM इन आंसर. सो हाउ वी कैन प्रूव ट्राइंगल ABM एंड ट्राइंगल PQM, इसमें दो चीज ढूंढनी है, दो एंगल ढूंढने. फर्स्ट ऑफ ऑल एंगल B और एंगल Q इक्वल होगा बिकॉज द ट्राइंगल आर सिमिलर, एंगल B इक्वल एंगल Q बाई CPST. एंड वी कैन से AB अपॉन PQ इज इक्वल टू, हमारे पास क्या AB अपॉन PQ BC अपॉन QR है, बट इन प्लेस ऑफ BC अपॉन QR कैन आई राइट AB अपॉन PQ इज इक्वल टू हाफ BC अपॉन हाफ QR. सो वॉट इज हाफ BC, AB अपॉन PQ, हाफ BC इज BM एंड हाफ QR इज QM. सो दिस इज साइड साइड एंड दिस इज एंगल.
सो साइड एंगल साइड साइड एंगल साइड ये पूरे पूरे साइड ऑलरेडी प्रोपोर्शनल है ऑलरेडी मुझे मालूम है कि बी सी अपॉन क्यू आर है द होल साइड इज इक्वल टू आई कैन आई से हाफ साइड ऑल्सो विल बी इक्वल क्यू हाफ साइड बिकॉज इट इज गिवन दे आर मीडियन सो मीडियन इफ फुल आर इक्वल हाफ विल बी ऑल्सो इक्वल द बेस आर इन इक्वल पार्ट सो एंगल एंगल एंड दिस टू साइड आर ऑल्सो देर सो ए बी अपॉन पी क्यू इज टू साइड एंड दिस एंगल सो बाई साइड एंगल साइड By side angle side triangle ABM is proposed is similar to triangle PQM. If they are similar, so we can say AB upon PQ is proportional to BM upon QM. So area of ABC, sorry, area of ABM. Or I write this only first. AB upon PQ is equal to BM upon QM. तो इसके लिए डायरेक्टली पुट कर सकते हैं ए बी अपॉन पी क्यू की जगह क्या पुट कर सकते हैं पी एम बी एम अपॉन क्यू एम विच इज द आंसर ऑलराइट वेट आई हैव नॉट रिटन द मीडियन मीडियन तो लिखा ही नहीं ए एम अपॉन पी एन या फिर सिर्फ मीडियन लिखो ए एम अपॉन पी एन ए बी अपॉन पी क्यू क्या लिखते हैं एम अपॉन पी एन लिख सकते हैं मतलब यहाँ पे एरिया ए बी सी अपॉन पी क्यू आर ए बी अपॉन पी क्यू की जगह क्या लिख सकता हूँ मैं ए एम अपॉन पी एन वो इसी एम आंसर में देर फॉर एरिया ऑफ ए बी सी अपॉन एरिया ऑफ पी क्यू आर किससे इक्वल होगा ए एम अपॉन पी एन द होल स्क्वायर बाय सब्स्टिट्यूटिंग टू इन वन इसको टू नाम दे दो इसको वन नाम दे दो ये इसकी वैल्यू ए बी अपॉन पी क्यू वैल्यू क्या है ए एम अपॉन पी एन आ गया यहाँ पुट कर दो एम अपॉन पी एन तो आंसर आ गया ए बी अपॉन पी सी एम अपॉन पी एन होल स्क्वायर तो फर्स्ट ऑफ ऑल क्या किए फर्स्ट ऑफ ऑल हमने पहले ये सिमिलर ट्राइंगल्स अंदर दो ट्राइंगल को सिमिलर प्रूफ किया अंदर सिमिलर प्रूफ करने के बाद हमें ये आंसर मिल गया ये आंसर लाने के बाद हमने खाली वैल्यू पुट कर दी ओके ये इसमें इक्वेशन में एम अपॉन पी एम अपॉन पी एन डायरेक्टली इसको सॉल्व किए और इसको सिमिलर प्रूफ कर दिए ओके साइड एंगल साइड से क्वेश्चन नंबर सेवन सेवन से प्रूफ दैट सी सेवन का डायग्राम थोड़ा ट्रिकी है प्रूफ दैट द एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्राइंगल डिस्क्राइब ऑन वन साइड ऑफ अ स्क्वायर टू हाफ फर्स्ट वन प्रूफ दैट द एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्राइंगल डिस्क्राइब ऑन वन साइड ऑफ अ स्क्वायर देयर इज अ स्क्वायर वन इक्विलेटरल ट्राइंगल इज देयर ऑन वन साइड डिस्क्राइब ऑन अ साइड ऑफ अ ट्राइंगल इट सेज prove that area of equilateral triangle describe on one side so ek equilateral triangle ek side ke upar hai is what is half the area of equilateral triangle which is on diagonal to ye equilateral triangle aur diagonal wala equilateral triangle diagonal pe ek equilateral triangle hai ye triangle this also equilateral diagonal wala equilateral ye same size ka hai aur ye ek triangle dono ka ratio kya hai 1 upon 2 is half so let us check ab C, D, P, Q. So given is a triangle APB and triangle QBD are equilateral and ABCD is a square. ABCD is square. Now if it is a square, all sides will be equal. X, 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 X. Okay. So ये triangle का size क्या होगा? X साइज होगा ट्राइंगल ए पी बी एपीबी का साइज क्या होगा हैज ऑल साइड्स X ऑल साइड इज X और इसका ट्राइंगल का साइज क्या होगा कैसे फाइंड करेंगे दिस इज X Can you find this answer? Because it's a square, so by applying Pythagoras theorem, right angle triangle. By applying Pythagoras, we can find BD. So in triangle BCD, BD square is equal to BC square plus CD square. So equilateral triangle का size मिल जाएगा. BD square is equal to BC क्या x, CD भी x. So 2x square is equal to BD square. So BD is what? रूट टू एक्स इसका आंसर रूट टू एक्स आ गया नाउ वी कैन गेट द आंसर सो एरिया ऑफ बी सी डी अपॉन एरिया ऑफ ए बी बी हमें फाइंड करना है प्रूव द एरिया ऑफ टू सिमिलर ट्राइंगल सो स्क्वायर एरिया ऑफ ए पी बी
or else you can write area of APB, triangle APB, area of triangle APB and area of triangle BCD is sum of the sides square. So AB upon